नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल पंकज त्यागी एक्यूप्रेशर में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे वायरल फीवर के बारे में। दरअसल 2025 में वायरल के काफ़ी केसेस आ रहे हैं, जिनमें हाइपर फीवर 102, 103 और लेग पेन, हेडेक, डाइजेशन इश्यूज, इन सब की शुरुआत होती है गले से। शुरुआती जो सिम्टम है वो है गले में खराश आना। तो हम थंब लेंगे, थंब में बीच वाली लाइन और नीचे वाली लाइन से हम शुरू करेंगे। जैसे हमने एक पॉइंट लगाया है, ऐसे ही यहाँ से रेड कलर लेंगे, इसको रेड करेंगे, इसके ऊपर रेड करेंगे, ऐसे करके ये 4 डॉट आएंगे। 4 डॉट इधर आएंगे। ये ब्लैक हो गया है गलती से, ये भी रेड है। एक यहाँ हम जो सेंटर होता है थंब प्रिंट का, इस पे ट्रायंगल बनाएंगे एक। ध्यान से देखिए, आप देख पा रहे हैं ये सब रेड कलर के लगने हैं और ये ट्रायंगल रेड होना है। फिर हम लेंगे ब्लैक कलर, स्केच पेन या परमानेंट मार्कर, एज योर विश, जो भी आप लेना चाहें। ब्लैक कलर होना चाहिए। थंब के पीछे जहां हमारा नेल होता है, नेल के नीचे 2 राउंड करेंगे, थोड़ा बड़ा करके इस टाइप से। अब हमने लेना है स्टार मैग्नेट्स। ये हमारी स्टार मैग्नेट्स होती हैं, ये मार्केट में अवेलेबल होती हैं। नहीं है तो आप हमसे भी मंगवा सकते हैं, कोई खास नहीं है, जगह जगह मिल जाती हैं। कुछ इस टाइप का स्टार होता है इसके अंदर। आप ऐसे एक बड़ी टेप लें, ये पेपर टेप आती है, किसी भी कंपनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। मेडिकोज पे अवेलेबल होती है, किसी भी मेडिकोज से जाके आप ले सकते हैं। 1/2 इंची, 1 इंच, ऐसे करके दोनों मिल जाती हैं। ये 1/2 है और ये फुल इंच है। आपने मैग्नेट ऐसे लेना है, इनको ऐसे लगाना है लाइन से। ठीक है, इस टाइप से लगा लेना है। मैं फटाफट लगा के फिर आपको दिखाता हूँ। इसको थंब को ऐसे पकड़ना है और जो डॉट्स हैं, इन डॉट्स के ऊपर ये मैग्नेट नीचे से, अंगूठे के नीचे से लगाना है और इसको प्रेस नहीं करना है, ऐसे ही लगा के रात को छोड़ देना है। ये सुबह तक बड़ा अच्छा रिजल्ट देगा। अब आपने क्या करना है, ये चक्रा है, इसको स्टार चक्रा बोलते हैं। ये स्टार मैग्नेट्स होते हैं, वो जैसे एक मैग्नेट छोटा था, ये काफी बड़ा मैग्नेट है स्टार चक्रा। इसको क्रॉस पे लगाना है ऐसे, और जो हमने ट्रायंगल बनाया था इसी ट्रायंगल पे लगेगा। ठीक है, यहाँ हमने चैन लगाना है दोनों साइड, और यहाँ हमने ट्रायंगल पे एक सिंगल मैग्नेट लगाना है। आप सुबह तक देखेंगे काफी अच्छे रिजल्ट मिल जाएंगे, फीवर नहीं आएगा और आपकी खांसी जुकाम सबको आराम मिल जाएगा। धन्यवाद दोस्तों।